अस्सलामुअलैकुम जी, वेलकम टू तैमूर विलाग। आज का विलाग जनाब दुबई बुर्ज अल अरब के बारे में है। अभी हम लोग जा रहे हैं, हमारे साथ मौजूद है हमारे भाई गालिब भाई, गुलाब ख़ान और नवाज़ ख़ान। आज छुट्टी का दिन था, गवर्नमेंट ने 3 छुट्टियां दी हैं, संडे, मंडे और ट्यूसडे का। तो अभी हम जा रहे हैं जनाब बीच के ऊपर, तो आपको दिखाएंगे। माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने सजाया हुआ है पूरा यूएई को नेशनल डे के हवाले से। तो अभी चलते हैं और आपको दिखाएंगे बीच के मंजर भी। मेरा जो मेरा होटल है ये है जी जुमेरा होटल। बीच से हम लोग हो गए वापस, क्योंकि सिक्योरिटी वालों ने नहीं जाने दिया। वो बोल रहे हैं जी कि आज फैमिलीज़ डे है, तो इसलिए अलाउ नहीं है। तो अभी सब लोग वापस जा रहे हैं, दूसरे बीच की तरफ चलते हैं जो ओपन बीच है, उधर चेक करते हैं चल के। अगर उन्होंने उधर कुछ थोड़ा अलाउ कर दिया तो फिर आपको दिखाएंगे। ये आप देख सकते हैं जी कि ये जुमेरा बीच होटल है। बहुत सारे बंदे अभी आ जा रहे हैं बीच की तरफ। ये जो बुर्ज अल अरब के साथ बीच है, उधर ज़्यादा रश होता है इन दिनों में। तो अभी ये है जी जुमेरा बीच होटल। तो अभी हम जा रहे हैं उधर दूसरी साइड में, उधर जाके चेक करते हैं कि अगर उधर से उन्होंने एंट्री होने दी तो वेल एंड गुड। अभी हम आ गए हैं जी इधर ओपन बीच की तरफ। इधर पैराशूट्स के मुकाबले हो रहे हैं, यूएई और चेक रिपब्लिक की टीमें हैं दोनों। तो अभी हम आपको दिखाते हैं ये जो पैराशूट्स हैं, ऊपर से ये लोग फ्लाई करके नीचे आ रहे हैं। अभी आप देखेंगे कि दूसरा एक और भी ऊपर से आ रहा है, ये वो जनाब दिखाई दिया, ये भी यूएई का प्लेयर है। ये अभी आज नेशनल डे के हवाले से बहुत ज़्यादा इवेंट हो रहे हैं, ख़ासकर बुर्ज अल खलीफा में और ग्लोबल विलेज और बहुत सारी जगहों पे, दुबई में, पूरी यूएई में, हजमान, फजीरा, रासुल खैमा, उमुल क्वीन और ख़ास करके अबू धाबी दुबई में बहुत ज़्यादा इवेंट हो रहे हैं यूएई नेशनल डे के हवाले से। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो आसानी से मिल सके। ओपन बीच की तरफ हम लोग आए तो हैं, लेकिन इन्होंने आगे जाने से मना कर दिया क्योंकि अलाउड नहीं है। इधर भी रश बहुत ज़्यादा है, फैमिलीज आई हुई हैं। तो अभी ये पैराशूट्स के मुकाबले ही हम लोग इधर देख के वापस हो गए हैं। तो आज यूएई का 53 नेशनल डे मनाया जा रहा है। इस मुल्क के साथ हम पाकिस्तानियों की ख़ास मोहब्बत भी है, क्योंकि इस मुल्क ने हम लोगों को बहुत कुछ दिया। इस मुल्क के कानून, इस मुल्क में रहना सहना, हमारी दुआ इस मुल्क के लिए है जी कि अल्लाह पाक इस मुल्क को हमेशा अमन और सलामती का गहवारा बनाए और हमेशा कायम और दायम रखे। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।